बहुत समय पहले की बात है। एक गांव में छगनलाल अपनी पत्नी रूपवती के साथ रह रहा था। एक रात जब दोनों सो रहे थे तो उन्हें भयानक आवाज आने लगती है। आवाज सुनकर रूपवती की नींद खुल जाती है और वह बहुत डर जाती है। अजी देखो तो कैसी भयानक सी आवाज आ रही है। आपको सुनाई दे रही है कि नहीं? क्या खराटे मारकर सो रहे हैं? अरे हाँ रूपमती, आवाज तो मुझे भी सुनाई दे रही थी। मैं खर्राटे नहीं मार रहा था। तुमने दरवाजा तो ठीक से बंद किया है कि नहीं? चलो मैं देख कर आता हूँ। मेन गेट तो ठीक से बंद है। तू छत पर कोई कैसे चढ़ सकता है? अरे पतिदेव, क्या हुआ? आप इतने घबराए हुए क्यों हो? कोई भूत देख लिया क्या आपने जो इतना डर गए हैं? अरे भाग्यवान, मुझे तो ऐसा मालूम होता है कि कोई चोर नहीं, वही चुड़ैल है जो लोगों के घर में छत पर आती है और तीसरे दिन घर में रहने वालों के सिर काट कर ले जाती है। तो अब हम क्या करें? हमारे छत पर भी क्या वही आत्मा घूम रही है? फिर दोनों डर के मारे घर की लाइट बंद कर देते हैं और चुपचाप सो जाते हैं। वह चुड़ैल पूरे रात उनकी छत पर घूमती रहती है। अगले दिन छगनलाल गांव वालों को जाकर पूरी घटना बताता है। छगन भैया, आप ऐसा करिए, अपनी छत पर मिट्टी डाल दीजिए। यदि कोई छत पर आया तो उसके पैर के निशान उस पर बन जाएंगे। फिर रात होने से पहले छगन अपनी छत पर मिट्टी डाल देता है। उस रात भी उन्हें ऐसी ही डरावनी आवाजें आने लगती है। यहाँ सुनकर वो दोनों बहुत घबरा जाते हैं। अजी देखो तो कैसी डरावनी आवाज आ रही है। यहाँ किसी जानवर की तो नहीं हो सकती। आज दूसरा दिन है, यह चुड़ैल हमारे छत पर ही मंडरा रही है। अरे तू रोना बंद कर, नहीं तो उसे पता चल जाएगा कि घर में कोई रहता है। फिर उन्हें रात भर किसी के छत पर चलने और घुर्राने की आवाज आती रहती है। सुबह जब दोनों छत पर जाते हैं तो उनकी आंखें फटी की फटी रह जाती है। मिट्टी पर बड़े बड़े पैर के निशान बने हुए थे और वहां भी उल्टे थे। उन्हें देखकर उनकी दोनों की हवा निकल जाती है। अरे मर गए रे, यहाँ अफवाह नहीं सच है। यानी रात को हमारी छत पर चुड़ैल आई थी। अगले दिन छगन चुड़ैल के पैरों वाली बात गांव वालों को बताता है। अरे छगन भाई, आज रात आप घर खाली कर दो, नहीं तो आपका ऊपर का टिकट कट जाएगा। भाई मुझे तो लग रहा है यह सब अफवाहें हैं। मेरे पास एक तरकीब है। आज रात तुम लोग मेरा साथ देना बस। तीसरी रात भी जब दोनों सो रहे थे तभी उन्हें भयानक सी आवाजें आने लगती हैं। अरे पतिदेव, आपको बोला था कि घर खाली करके चलो, लेकिन आप मेरी सुनते ही कहाँ हैं। अब वो हमारे सिर काट कर ले जाएगी ना, तब पता चलेगा। अब आप कुछ करिए ना। अपनी तरकीब का क्या अचार डाल के रखेंगे जब हम जिंदा ही नहीं बचेंगे? अरे तेरा पटर पटर मुंह चलाना बंद कर, नहीं तो उसे पता चल जाएगा कि दोनों कमरे में ही हैं। फिर छगन दो पुतले लेकर आता है और उनको बिस्तर पर लेटा देता है। फिर दोनों बेड के नीचे छिप जाते हैं। तभी दरवाजे पर किसी के खटखटाने की आवाज़ आती है। ये दरवाज़ा नहीं खुलने पर चुड़ैल दरवाज़ा तोड़कर अंदर आ जाती है। दोनों उसके पैर देखकर डर जाते हैं जिनके पंजे पीछे थे। हे भगवान, अब क्या होगा? अब हम तो मर गए रे। फिर वहाँ चुड़ैल दोनों को चाकू से मार देती है और जैसे ही खाने लगती है तो उन्हें पता चलता है कि ये तो पुतले थे। धोखा हुआ है मेरे साथ। इंसानों ने मेरे साथ धोखा किया है। अब मैं किसी को जिंदा नहीं छोड़ूंगी। अजी अब तो बता दो कि क्या तरकीब है आपकी? अब तो एक ही आइडिया बचा है। भागो यहाँ से, जितना जल्दी भाग सकते हो। ऐसा बोलकर छगन तेजी से भागने लगता है। तभी रूपमती बोलती है, अरे नास मिटे, मुझे छोड़कर इतनी जल्दी भाग रहा है। शादी के समय तो 7 जन्मों तक साथ रहने का वादा किया था, अब क्या हुआ? बकवास मत कर, जल्दी भाग, नहीं तो मारी जाएगी। दोनों भाग रहे होते हैं। तभी चुड़ैल की नज़र उन पर पड़ जाती है। दोनों जल्दी से घर से बाहर निकलकर दरवाज़ा बंद कर लेते हैं। तभी गांव वाले भी वहां आ जाते हैं। अरे भाई, चुड़ैल घर के अंदर है, उसे मारना होगा, नहीं तो बाहर आ गई अनर्थ हो जाएगा।
तभी गांव वाले घर में आग लगा देते हैं और चुड़ैल इसमें जलकर भस्म हो जाती हैं।